नमस्कार जय जगन्नाथ। आज क्लास को आपण मानक स्वागत। आसो आम आज पढ़ा वर्ग वर्गमूल जोटा कि आम कौन अच्छी कि फॉरेस्ट गार्ड रे अच्छी आलजेब्रा पार्टा ताको आज आम आरंभ करिया। फास्ट वर्ग वर्गमूल ताको इंग्लिश रे कहते स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट टू। स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट टू तले फास्ट है स्क्वायर। स्क्वायर कौन ना गोटे संख्या तार निजस्व आउ थे जदि आम मल्टीप्लाई करूँ ताको आम कौन कहू स्क्वायर। ताको कौन कहू स्क्वायर। ताले व्हेन ए नंबर से एक्स मनकर सेटा एक्स इज मल्टीप्लाई बाय इटसेल्फ इज कॉल्ड स्क्वायर और द प्रोडक्ट इज कॉल्ड स्क्वायर। आपको आम लिखू कौन एक्स टू द पावर टू। एक्स टू द पावर कौन टू लिखू। तापर है स्क्वायर रूट टू। The converse of a square is termed as a square root 2. The converse of a square is called square root 2. ताल symbol को यूज करूँ root पे। In generally the symbol for root 2 is symbol root 2 symbol है उठाई लगी। The symbol for square root 2 is एटा होची कौन square root रा symbol। ताले आमर सब मेथड अच्छी स्क्वायर रूट पाई विभिन्न प्रकार मेथड अच्छी। फास्ट आम तीनटा मेथड अच्छी ताको आम बुझा। फास्ट है कौन ना फैक्टराइजेशन मेथड। फैक्टराइजेशन मेथड एटा है फैक्टराइजेशन मेथड। तापर अच्छी डिविजन मेथड। कौन अच्छी डिविजन मेथड। तापर अच्छी लॉगरिथम बा लॉग टेबल मेथड। तीनटा मेथड अच्छी। कौन कौन अच्छी ना गोटा अच्छी फैक्टराइजेशन जोटा आम एलसीएम को लसा को नहीं करूँ। आउटा कौन डिविजन जोटा हरण बाकी करा जाए। आउटा लॉग टेबल अच्छी। लॉग टेबल जोटा थाए बईर पछपटे कि आम साइंस खातार फिजिक्स खाता पछपटे जो लॉग टेबल थाए ताकू भी आम यूज करके आम बाहर कर कौन स्क्वायर रूट टू। ताले आम विभिन्न संख्यार स्क्वायर रूट टू के वर्ग वर्गमूल कौन अच्छी। फास्ट स्क्वायर संख्यार ए ग्रुप फास्ट आम 50 जाए स्क्वायर मन रखिदे परीक्षा टाइम आम कौन कंज्यूमटा कम करदे। माने आम कौन करिया डायरेक्ट लिखिपार गोटा धर पड़थब 1296 तार वर्गमूल केते तो डायरेक्ट कौन कर 36 धर पड़ो 400 ता वर्गमूल केते 20 धर पड़ो 784 ता वर्गमूल केते 28। ताले एम जदि आम कौन करिया मन रखी था ना टाइम आम कौन करवा बंचई पार। यही टाइमटा अलग को काम जोटा कषा कषि मैथमेटिक्स थी जोटा सिम्प्लिफिकेशन करके बाहर करा पड़ो तारे से टाइम बंचे पारे। फास्ट ए ग्रुप 50 जाए स्क्वायर गुरा कहूँ नोट कर रख खातार। यहाँ आम जो फायरमैन एग्जाम होता है पड़ता कौन 11 स्क्वायर पड़ता 121। 11 स्क्वायर के ना 121 जी डायरेक्ट मन रखि सी डायरेक्ट कर पार ना बाहर कर टाइम जीव तेणु से टाइमटा अलग को कम लगे पार। तेणु आपको ए ग्रुप 50 जाए मन रख। अधिकांश परीक्षा ए ग्रुप 50 जाए परीक्षा पकाए अधिका बेसी पकाए ना तेणु आपको मन रखिदेव आ नोट कर रखिदेव खातार। देख 1 स्क्वायर के 1 2 रो स्क्वायर के 4 3 रो स्क्वायर के 9 4 रो स्क्वायर के 16 5 रो स्क्वायर के 25 6 रो स्क्वायर 36 7 रो स्क्वायर के 49 8 रो स्क्वायर 64 9 रो स्क्वायर 81 10 स्क्वायर के 100 11 स्क्वायर के 121 12 स्क्वायर 144 13 स्क्वायर 169 14 स्क्वायर 196 15 स्क्वायर 225 16 स्क्वायर 256 17 स्क्वायर के 289 18 स्क्वायर 324 19 स्क्वायर 361 20 स्क्वायर 400 से 21 है 441 22 स्क्वायर 484 23 स्क्वायर 529 24 स्क्वायर 579 25 स्क्वायर 625 26 स्क्वायर के 676 21 स्क्वायर के ना 441 22 स्क्वायर 484 23 स्क्वायर 529 24 स्क्वायर के ना 576 25 स्क्वायर के ना 625 26 स्क्वायर 676 27 स्क्वायर के 729 28 स्क्वायर के 784 29 स्क्वायर 841 30 स्क्वायर के 900
31 है 961, 32 है 1024, 33 है 1199, 34 है 1156, 35 है 1225, 36 है 1296, 37 है 1369, 38 है 1444, 39 है 1521, 40 है 1600, 41 है 1681, 42 है 1764, 43 है 1849, 44 है 1936, 45 है 2025, 46 है 2116, 47 है 2209, 48 है 2304, 49 है 2401, 50 है 2500। ताहले कौन है 1 रु आम 50 स्क्वायर को मन रखा पड़ो, कौन करा पड़ो मन रखा पड़ो। आमर कौन कि एति जी 1 रु 50 मन रखीदेव तापी वर्गमूल भाग बहुत टाइम जो जाऊँगी से टाइमटा टोटाली लगे ना। तापर कौन हम ना एत टाइम नहीं जे आम भाग करिया वर्गमूलटा, ताले आम कौन करिया 1 रु 50 निहाती नोट कर रखी प्रैक्टिस करदेवा। प्रैक्टिस थरे करदे सारा जीवन आ भूलिबार नहीं, तेणु थरे प्रैक्टिस करिया निहाती दरकार। थर दी थर निहाती प्रैक्टिस करिवो, तेणु प्रैक्टिस कले टाइम आमर बंचिबो परीक्षा रे। ताले आम यही संख्यार कौन करिया वर्गमूल बाहरिया कौथरे ना लसागु प्रोसेस रे। ताले आम कौन करिया यही संख्या गुड़िया लसागु केमती कौन वर्गमूल भाग करिया लसागु प्रोसेस रे कौथरे ना एलसीएम बा फैक्टराइजेशन मेथड। फास्ट टाइम देखिए 1296 कोटा ना 1296 तार केमती वर्गमूल बाहर देख। लसागु मेथड रे आम कौन करिया फास्ट यार वर्गमूल भाग करिया शिखिबा। ताले समस्ते विभाज्य सूत्र जानथो 2 द्वारा विभाज्य कौन जार एक घरे 0 2 4 6 कि 8 थी से संख्या 2 द्वारा विभाज्य। मन रखिएगा जो संख्यार एक घरे 0 2 4 6 8 थी से संख्या 2 द्वारा विभाज्य। तेणु यार एक घरे के 6, तेणु आम फास्ट लस भाग करिया 212, 2 4 8 बल्ला 1 16, 2 8 के 16, फिर 2 3 6, 2 2 4, 2 4 8, 2 के 2 बल्ला 1 12, 212, 2 2 4, 2 8 16, 2 के 2 ताला एक घरे 2 कि 4 कि 6 8 नहीं, तेणु ये गोटा 81 ताला आम जाने एटा 2 द्वारा विभाज्य होनी 3 द्वारा विभाज्य। 3 द्वारा विभाज्य सूत्र कौन जो संख्यार अंक मान समष्टि से संख्या जो मानकर अंक मान समष्टि 3 द्वारा विभाज्य से संख्याटी कौन हम 3 द्वारा विभाज्य। फास्ट एटा ताल 3 द्वारा विभाज्य हम 3 2 6 एटी बढ़ला के 2 ना 3 7 21, 3 नुआ 27, 3 3 9, 3 3 9। तेणु आर कौन हम वर्गमूल के बाहर ना 1296 रूट ओवर समान 2 केतटा अच्छी 1 2 3 4टा, तेणु 4टा 2 लिखिदेव। 3 केटा अच्छी 4टा गुणन 3 4टा लिखिदेव। से आर कौन रूट ओवर दब कौन दब रूट ओवर देदेल ताने 2 आम से वर्गमूल बेले कौन नवा ना लसगु 2 रु गोटाए संख्या नवा। ये 2 केटा अच्छी फास्ट 2टा रु गोटाए नब, फिर ए 2टा रु गोटाए नब, फिर 3 2टा अच्छी तादर गोटाए नब, फिर ए 3 2टा रु गोटाए नब। ताला गुणी देव 2 2 4, 3 3 9, 3 3 9 ताले 4 नुआ के 36 अर्थात 1296 वर्गमूल 36। 1296 वर्गमूल के 36 ताले 1296 वर्गमूल के 36 ताले देखिले केते टाइम गला ताले बहुत समय लगुच। तेणु आम यदि घोषी दे 1 रु 50 के जो वर्ग गुरा ताले आम टाइम कम समय लगे। जदि भी केबे मन न पड़े परीक्षा जदि ये शिखि मेथड जोटा ताले आम से कौन करें डायरेक्ट एटा कौन ना लसागु मेथड रे करें। मु आउ जो अच्छी आउ 4टी संख्या अच्छी तार वर्गमूल भाग करिया शिखी दूची केमती कौन लसागु मेथड रे बाहर। ताले 2 नंबर संख्याटा करिया वर्गमूल को मेथड रे ना लसागु मेथड रे। एटा केते अछि 0.49। ताले आमे जानिचे 10 पर जेतेटा संख्या थिबो आमे 1 रे से 2टा शून्य दबा
ताले ये अच्छी केते 0.49 ता माने 49/100 49/100 ताले 49 कौन करिबा ना का द्वारा सेटा विभाज्य ना 7 द्वारा 7 सत्ता केते 49 100 टा का द्वारा विभाज्य फास्ट लिखि देबो 2 5 10 शून्य को 0 फिर 2 लिख देले केते हो 25 दुने 50 फिर 5 5 केते हला 25 5 5 25 ताले कौन लगी 49 है के 7 इंटू 7 7 इंटू 7 ताले ये के 2 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 5 ताने 7 दुईटार गोटे हो 2 दुईटार गोटे 5 दुईटार गोटे ताले 7 को 7 2 5 के 10 अर्थात ये गोटे 10 शून्य अच्छी तेनाली दशमिक कौट दिहब ना 0.7 0.7 ताले 0.49 वर्गमूल के 0.7 ताले आउ 3 संख्या अच्छी ताकू आम ए करिया ताले 3 नंबर संख्या केते अच्छी ना 144 तार वर्गमूल बाहर अच्छी ताले 144 को आम कौन करवा लॉस आउ नवा फास्ट 2 रे 2 7 14 2 दुने 4 फिर 2 3 6 212 सेडू 2 के 2 2 8 16 2 नुआ 18 3 3 9 ताले 2 7 14 2 दुने 4 2 3 6 सेठी बढ़ला 1 12 212 सेठ 2 के 2 ये बढ़ला 1 16 2 8 16 सेडू एटा 2 नुआ 18 3 3 9 ताले आमे ताको लिखिले केते लिखिया 2 के एटा 1 2 3 4 3 अच्छी 2टा ताले 2 जोड़ा 2 टिके दियो तादर गोटे गोटे नंबर अच्छी 2 एठी 2टा तादर गोटे नेले ए 2 2टा तादर गोटे नेले 3 एठी 2टा तादर गोटे नेले 2 दुने केते 4 4 3 केते 12 4 3 12 अर्थात 184 वर्गमूल केते 12 तापरे आसी हमें 625 रो वर्गमूल 625 रो वर्गमूल 4 नंबर 625 रो वर्गमूल ताले फास्ट जार वर्गमूल भाग रे माने कौन फास्ट हरिया देखिया ताले एक घरे केते अछि ना 5 ताले 5 द्वारा विभाज्य सूत्र कौन जार एक घरे 0 किमा 5 थिबो सेही संख्या 5 द्वारा विभाज्य ताले एटा 5 द्वारा विभाज्य हो फास्ट 5 पकेओ 5 के 5 एडी बोलला 1 12 5 दुने 10 एडी बोलला 25 5 5 25 फिर 5 पकेओ 5 दुने 10 5 5 25 5 5 25 ताले 5 के ढाई 4टा ताले 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 5 ताले 5 दुईटार गोटे नवा फिर ए दुईटार गोटे नवा ताले 5 5 केते हला 25 अर्थात 625 रो वर्गमूल केते ना 25 625 रो वर्गमूल 25 ताले एपरी आ गोटे शिखिबा तापर आपण माने कोन करिए निजे घरे आ किसी संख्या नै कि मु संख्या दे दे आपण माने प्रैक्टिस करिवे प्रैक्टिस कले ऑटोमेटिक हे जिवो अभ्यासटा 5 नंबर अच्छी कौन कि 1024 ताले 1024 रो कौन करिया हम फास्ट लॉस भाग करिया 2 पके 2 5 10 2 के 2 2 दुने 4 फिर 2 पके 2 दुने 4 2 5 10 212 2 के 2 2 दुने 4 2 8 16 212 2 4 8 2 3 6 2 दुने 4 सेठ 2 के 2 212 2 8 16 2 4 8 2 दुने 4 ताले 2 के हला 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 टा 2 के 10 टा होची 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ताले 10 टा माने दीटार गोटे गोटे जीव ताले 5 टा केतरा 5 टा 2 हबो ताले 5 टा 2 हेले गुणिबा को 2 दुने 4
चारि दुने 8 8 दुने 16 16 दुने 32 16 दुने केते 32 अर्थात 1024 वर्गमूल 32 ताले मु आपण मानू आ चारटा क्वेश्चन दउची घरे करी प्रैक्टिस करियो ताले 6 नंबर ताले 784 784 ताले आउ चारटा क्वेश्चन दउची 784 घरे आगो को प्रैक्टिस करी मते कमेंट जणो आर आंसर केते हला र 529 2500 676 ए चारटा कौन करिवो घरे करिवो जोडा हला त कमेंट रे मते जणैबो तनो आमे आ सेकंड मेथड सिकिबा ताले ए चारटा कौन करिवो कि घरे प्रैक्टिस करिवो जोडा हबो कमेंट रे जणैबो आंसर ता केते हला नेक्स्ट क्लास रे हम कौन करिबा ना डिवीजन मेथड बा हरण रे केमि हम भागफल द्वारा हमें वर्गमूल भाग करिया सेकटा जानिबा रहउची नमस्कार आपण मानको सांग मानको शेयर करिवे कमेंट करिवे लाइक करिवे।